हेलो दोस्तों, 1 जनवरी 2024 में जब पूरी दुनिया में न्यू ईयर बनाया जा रहा था, जब जापान में 7.6 मैग्नीट्यूड का भूकंप आता है। छोटे बड़े अर्थक्वेक इसके बाद देखने को मिले। टोटल में 155 से ज्यादा भूकंप सिर्फ 24 घंटे में आए हैं। पर ऐसा क्यों है? हर साल जापान में ही इतने भूकंप क्यों आते हैं? तो चलिए आज मैं आपको शॉर्ट में समझाता हूँ। पर वीडियो आपको जरा सी भी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसा इसलिए होता है, टेक्टोनिक प्लेट क्या है? ये धरती की सबसे पास की लहर है जो कि अर्थ के रस और ऊपरी पार्ट ऑफ मेंटल से बनती है। एंड जो देश इन टेक्टोनिक प्लेट की बॉर्डरों पर रिलाई करते हैं, वहीं सबसे ज्यादा भूकंप आता है। एंड जापान देश की खास बात यह है, जहाँ पर जापान देश है वहाँ पर 4 टेक्टोनिक प्लेट एक साथ मिलती हैं। इसी वजह से जापान में हर साल इतने सारे भूकंप आते हैं।